कन्नड़ भाषा का यह गीत जिसमें प्राकृतिक सौंदर्य का उल्लेख है, भारतवर्ष में जो भी नदियाँ, पहाड़, वन इत्यादि हैं उन सभी का उल्लेख इसमें है। और वृंदावन क्योंकि यमुना के किनारे बसा हुआ है और वहाँ कृष्ण की जो लीलाएं हैं उसका उल्लेख है, क्योंकि कन्नड़ नृत्य में कृष्ण लीला अक्सर दिखाई जाती है। विशाल भारत सांस्कृतिक और सांगीतिक रूप से दो भागों में विभक्त है, उत्तर भारत और दक्षिण भारत। दक्षिण भारत अपने सांस्कृतिक और सांगीतिक वैभव के लिए विशेष रूप से प्रसिद्ध है, जिसकी आत्मा धर्म और आध्यात्म में बसती है। दक्षिण भारतीय संगीत अपनी परंपरा प्रियता के लिए जग प्रसिद्ध है। यहाँ अलग अलग तरह के गीत जरूर गाए जाते हैं, लेकिन उनकी आत्मा धर्म में बसी हुई है। अभी कर्नाटक प्रदेश के कन्नड़ भाषा के जिस गीत को हमने सुना, उसमें वन, नदी और पर्वत की सुरक्षा तथा स्वच्छता की बात कही गई है।